सुखबीर सिंह बादल साहब यार बहुत कुछ दिता है पार्टी ने थोनू ते थोड़े परिवार नू पार्टी ते रहम करो ते आज तुसी पार्टी सारी दाते लाती जिन्ना चिर तनखाई प्रधान बने रहेंगे उन्ना चिर पार्टी का कुछ नहीं बटया जाना रोन नू जी करता है मतलब केड़े खूच डिगी है समझ नहीं आती कि पार्टी केड़े हालात च ले जाके छड़े शर्म नाल मर जाना चाहिए सारे उन्हों लीडर जिड़े सिर्फ एक इंसान नू ही पार्टी मनते हैं लीडर है यदा मतलब उन्होंने किसी के पल्ले कख नहीं है जिड़ी पार्टी लड़न तो ही भाजे उस बाद बचता की उस पार्टी के पार्टी सुखबीर बादल है तो सुखबीर बादल ही पार्टी है अज वर्कर जाऊगा किड़े खूह च जेड़े च चला गया वो वापस कितों कट के लिया जे आपके घरे ही खूह पट लिया छाल मारन लई तो मगर की रह गया मानयोग श्री अकाल तख्त साहब फिर लिया के बिच भंडन लई खड़ा करता पंजाब दे विच होण जा रही चार विधानसभा सीटां दीआं ज़िमनी चोणां नूं लैके सारियां पार्टियां पब्बां भार ने पर अकाली दल ने इस गेम चो अपने आप नूं पहले ही आउट कर लिया अकाली दल उप चोण नहीं लड़ेगा वड्डा फैसला अकाली दल ने लै लिया साडे नाल अकाली दल सुधार लहर दे आगू चरणजीत सिंह ब्राड मौजूद ने ब्राड साहब अकाली दल इस गेम चो पासे हो गया वो कहिंदे ने कि फैसला जिहड़ा प्रधान साहब सुखबीर सिंह बादल ते आ वह साडे सारयां ते लागू हुंदा असीं चोण नहीं लड़ांगे देखो अज मैं समझदा कि पंजाब दे इतिहास विच इक काला दिन है 104 साल पुरानी पार्टी का अज यह हाल हो गया है कि पार्टी सुखबीर बादल है तो सुखबीर बादल ही पार्टी है शर्म नाल मर जाना चाहिए सारे उन्होंने लीडर जिहड़े सिर्फ एक इंसान नू ही पार्टी मनते ने 50 लख के करीब भर्ती करके उन्होंने प्रधान चुनिया जिस दिन चुनिया जिहड़े दर्जना की करीब जिहड़े वर्किंग कमेटी मैंबर या जिहड़े लीडर है इहदा मतलब उन्होंने किसी के पल्ले कख नहीं है वर्किंग प्रधान की स्थिति है फिर जे चीमा साहब यह मानते हैं कि जे वह तनखाई है तो सारी पार्टी तनखाई है तो फिर थोनू तनखाई शब्द की परिभाषा भी चंगी तरह जथेदार साहब ने दोबारा पढ़ाती है फिर तुम लोगों किस मूह नाल विचरदे हो एक दूजे के विहां शादियां भोगों किस मूह नाल विचरदे हो क्योंकि तनखाई मिलने वाला भी तनखाई हो जाता इस करके मैं समझदा कि श्रोमणी अकाली दल का यह आत्मघाती फैसला है आत्मघाती फैसला अज वर्कर जाऊगा किड़े खूह च ਜਿਹੜੇ ਚ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਵਾਪਸ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਉਣਗੇ ਹਾਲਾਤ ਇਹਦੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਕਿੰਨਾ ਇੰਪੈਕਟ ਪਏਗਾ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫੋਕਸ SGPC ਚੋਣਾਂ ਤੇ ਕਰ ਲਈਏ ਇਸ ਚੋਣ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਥਿਤੀ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤੀ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਚੋਂ ਭੱਜੇ ਫਿਰ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਭੱਜੇ ਤੇ ਹੋਰ ਚਾਰ ਜਿਮਣੀ ਚੋਣਾਂ ਚੋਂ ਭੱਜੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਟੀਆਂ 42 ਆ ਰਹੀਆਂ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਛੱਡ ਦੇਣੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿਆਂ ਲੜਦੇ ਰਹਿਣਾ ਦਿਖਣੇ ਚਾਹੀਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਹਕੋਟ ਚੋਣ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵੋਟ ਪਈ ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਹੈ ਧਿਆਨ 'ਚ 1900 ਤੇ ਕੁਛ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ 92 ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ MLA ਆ ਯਾਰ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਲੜਨ ਤੋਂ ਹੀ ਭੱਜੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਚਦਾ ਕੀ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਚਾਰੇ ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਚਾਰੇ ਸੀਟਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜਿੱਤਦਾ ਵੀ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚਾਰੇ ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤਦਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਇਸ ਸੀਟ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੁੱਢ ਵੱਜਦੇ ਰਹੇ ਆ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਗਿੱਦੜਵਾ ਹੋਈ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਸੀਟਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਧੁਰਾ ਸੀ ਤੇ ਜੇ ਆਪਦੇ ਘਰੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਖੂਹ ਪੱਟ ਲਿਆ ਛਾਲ ਮਾਰਨ ਲਈ ਤੇ ਮਗਰ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇੱਕ ਗੱਲ ਚਾਰੇ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਹਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵਰਕਰ ਕਿਹਦੇ ਵੱਲ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਉਹ BJP 'ਚ ਜਾਊਗਾ ਜਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜਾਊਗਾ ਜਾਂ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਖੁਦ ਬਾ ਖੁਦ ਦੂਜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਧੱਕੇ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਤਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬੜੇ ਮਾੜਾ ਦੌਰ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਸਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਅੱਜ ਜੇ ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਠੰਡਲ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਛੱਡਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਜੇ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਇਹ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਾ ਲੜਿਆ ਜਾਵੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਚਦਾ ਕੀ ਹੈ ਯਾਰ ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਠੰਡਲ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਆਖਿਰਕਾਰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਅਲਵਿਦਾ ਕਹਿ ਗਏ ਕਿਉਂ ਬਾਕੀ ਫੈਸਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੇ ਆ ਪਿਆ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਦੀ ਚਿੱਠੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਕਹਿ ਦਿਓ ਵੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰੱਬ ਰੁੱਸਿਆ ਔਰ ਉਸ ਰੱਬ ਰੁੱਸੇ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਪਿਛਲੀ ਕੋਰ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਨਾ
मानयोग श्री अकाल तख्त साहब नूं फिर लिया के विच भंडण लई खड़ा करता। पंजाब ही नहीं देश विदेश बैठिया संगतां दे विच रोस फैलाउण लई एक नवीं गल फैलाती कि श्री अकाल तख्त साहब ने मना करता। यार एक बंदे नूं मना कीता ना, थोड़ी सारी पार्टी नूं थोड़ी मना कीता। जे थोड़े हाथ खड़े सी 10 दिन पहला दंद ते असीं लड़ लैंदे। जे आही कुछ करना सी ते असीं भी लड़ सकदे सीगे। असीं ते तां नहीं विचारे सी वी कहणगे सानूं हराउण लई आ गए। इस करके मैं सब तो पहला तो निंदा करदा अज मानयोग श्री अकाल तख्त साहब के जथेदार साहब नूं फिर लाइव होना पिया भी मैं कोई पार्टी के इलेक्शन लड़न ते रोक नहीं लाई जिहड़ा कि गलत प्रचारिया जा रहा है। अज साडे पंजाब दे सिखां दे जां पार्टी दे वर्करां दे मनां दे विच एक जहर भरन की कोशिश की जा रही थी अकाल तख्त साहब के खिलाफ कि शायद अकाल तख्त साहब ने रोक लाती और जिहड़े कह रहे हैं कि पार्टी नूं खत्म कर दिओ वह भी एक उकसा रहे थे। अकाल तख्त साहब ने तो एक बंदे नूं तनखाइया करार दिता है और तनखाइया छोटियां गल्लां पिछे नहीं वड्डे गुनाहां पिछे दिता है। तो अज तुसीं पार्टी सारी दाते लाती। इस करके मैं बेनती करदा कि जिन्ना चिर तनखाइए प्रधान बने रहणगे उन्ना चिर पार्टी का कुछ नहीं वट्टिया जाणा। रोण नूं जी करदा मतलब किहड़े खूह च डिगीए समझ नहीं आउंदी कि पार्टी किहड़े हालातां च ले जा के छड़दी। इह चार जिमनी चोणां तां नहीं लड़ेगा अकाली दल पर SGPC चोण दे लई उम्मीदवार दा ऐलान कर दिता है जी इक वारी फिर तो हरजिंदर सिंह धामी होणी। तां इस फैसले नूं दूजे फैसले तों किवें वख वेखीए? देखो एक गल है कि इह सारियां टिकटां श्रोमणी अकाली दल दे चोण निशान ते सारे SGPC मैंबर लड़े आ और इस च भी कोई शक नहीं भी जदों जिन्हें टिकटां दित्तियां ते बहुतात कई बार उस नाल हुंदा। पर इस वारी बराड़ साहब कृपा वापरूगी, अकाल तख्त साहब की मेहरबानी वापरू जिहड़ी उन्हां नाल टक्कर लई होई है। धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की कृपा वापरूगी कि इस वारी जिहड़ा इह गिणतियां मिणतियां गिणदे उह पुठियां पैणगियां। और मैं रब तो डर के कहना कि घट तो घट 100 मैंबरां ने जिहड़ा हैगा तहैया कर लिया कि श्री अकाल तख्त साहब की माण मर्यादा नूं ढा लाउण वाले लोकां नूं सबक सिखावांगे। सियासी तौर पर जिहड़ा सियासी नहीं मैं कहूंगा परिवारिक गलबात तोड़न दे लई जिहड़े मैंबर आ खुद ब खुद जिहड़े हैगे बीबी जगीर कौर नूं वोट पा रहे। और मैं एक गल का वादा करदा कि जदों इह कमेटी दे प्रधान साहब बीबी जगीर कौर जी बन जांदे आ तां सियासी तौर पर जिहड़ा गलबा अकाल तख्त साहब ते दिस रहा उहनूं हर हालत दे विच खत्म करांगे। और श्री मीरी ते पीरी दे सिधांत नूं लै के चलना साडे लई जरूरी है। पर यह नहीं होना चाहिए भी बराड़ साहब ने फोन करता तो आ हो गया, फलाने ने फोन करता तो जथेदार साहब नूं आ हो गया आ हो गया ना। उन्हां दा एक रुतबा गुरु ग्रंथ साहब तो बाद साडे लई जां सारे बहुत उच्चा रुतबा है ते वह रुतबा बहाल करन दे लई असीं लड़ाई दिन रात लड़ांगे। होर बड़ा कुछ सुधार करन दी लोड़ है। ऐसा तो नहीं कि यह चार सीटां दी उपचोण छड्ड के अकाली दल फोकस ही उधर करेगा SGPC चोणां ते कितना किते हो सकता उन्हां नूं लगता होवे कि जे उधर मजबूती नाल आके खड़ीए तां शायद इक वार फिर तो SGPC जिहड़ी है उहदे हालात ठीक ठाक रह जाण। सानूं परमात्मा च विश्वास है और परमात्मा हैगा, इसे लई धरती ते पड़का पड़का के सुखबीर सिंह बादल नूं मार रहा। जे इह समझण दी गल है कि उन्होंने समझना है कि नहीं समझना, तो मैं ये गल कहां कि 148 जिउंदे होए मैंबर ने और 148 दे विचों 8-9 बाहर बैठे है तो 140 बंदियां दीआं वोटां पैणियां इहदे च किहड़ी कंपेन होनी सीगी। सारे ही संपर्क च है पर दुख की गल है कि तनखाइया होण दे बावजूद SGPC मैंबर भी मिली जांदे आ। यार किते थोड़े च गैरत गुरु साहब दे शब्दां दी है नहीं गी, मतलब तुसीं वोट पाउणी आ पा दिओ यार, चल जे उहनां दे उम्मीदवार नूं पाउणी है। पर प्रधान नूं मिलण जाण दा किसे दा की, SGPC दे मैंबर दा की कम है? इत्थों तक खबरां कि प्रधान भी जांदा। इस करके कान हो रहा सारे सिस्टम दा। कृपा करो सारे मैंबरां नूं हत्थ जोड़ के बेनती है कि बंदे दे बंदे ना बनो, रब दे ते गुरु ग्रंथ साहब दे ते श्री अकाल तख्त साहब दे बंदे बन के आपां इस चीज़ नूं बाहर निकलिए। तां चरणजीत सिंह बराड़ अकाली दल सुधार लहर दे आगू ने और साफ तौर ते अज दे श्रोमणी अकाली दल दे फैसले नूं कहिंदे ने कि इह आत्मघाती फैसला है। खैर की निबड़ेगा, सियासत अगे किस पासे जाएगी समां दसेगा। कैमरामैन सनमप्रीत दे नाल नपिंदर सिंह बराड़, न्यूज़ 18 चंडीगढ़।